ये है दुनिया की सबसे बड़ी मशीन जो पहाड़ को खा जाती है। नाम है बैगर। 293 जर्मनी की बनी। ये मशीन इतनी बड़ी है कि इसके साए में पूरी बिल्डिंग छिप जाए। ऊंचाई करीब 100 मीटर यानी स्टैचू ऑफ लिबर्टी से भी ऊंची, वजन 14,000 टन यानी जितना एक पूरा क्रूज शिप होता है। और इसका काम कोयला और मिट्टी निकालना, लेकिन स्कूप से नहीं बल्कि एक दिन में 2,50,000 टन तक इसमें लगे हैं। 20 से ज्यादा बकेट्स जो लगातार जमीन को खुरचते जाते हैं। और सबसे कमाल की बात, इतनी बड़ी मशीन को सिर्फ 5 लोग चलाते हैं। चलती भी है मल्टीपल ट्रैक फील्ड्स पर, धीरे धीरे रेंगती है, लेकिन जहां जाती है वहां का नक्शा बदल देती है। तो जब आप अगली बार सोचें कि इंसान क्या बना सकता है, तो बैगर 200